you all doing well. I'm Ankita and I'm back with another video. And in this video, I'm gonna share three different messy buns. Like, those are beginner friendly as well as like, what should I say? Like, time saving. So, let's get started. But start karne se pehle, if you like this video or my videos, do like, share, comment, subscribe, and don't forget to press the bell icon given below so that aap notified raho. Pata hai na? So without wasting any more time, let's get started. So for our first hairstyle, we gonna tie a high pony and then a messy bun. It's like very simple and it hardly takes 1 or 2 minutes. So yeah, it's worthy, right? So yeah, for that we need to tie a high pony first and then a small bun. देखते हैं. So मैं ऐसे करके tie करने से क्या होता है? Pony नीचे हो जाता है. So what do I do? मैं थोड़ा सा ऐसे नीचे कर लेती हूँ. And then टाई करती हूँ. ऐसे करने से क्या होता है, पोनी जो है हाई पोनी आता है ना, कि वो लो हो जाए, मतलब मीडियम लो या ऐसे हो जाता है, राइट, मोस्ट ऑफ द टाइम्स. सो अगर ऐसे मतलब नीचे करके करते हैं तो वो हाई पोनी की तरह मतलब ज़्यादा हाई होता है. सो कोई इशू नहीं होता है. फॉर दैट रीजन आई डू दिस. सो वंस यू आर डन विद योर पोनी, देन you just need to tie a bun. It's very simple. ये लोगे and then you just need to wait around your what ponytail and then done. See, bun हो गया है using this elastic band here. I'm gonna secure it. I've just secured it. See how is it looking? अभी we need to pull it. To make it voluminous. See? Yeah, once you're like happy with the length or like sorry, volume of it, you can just pin it up. Like using bobby pins or else you can even use U pins. Both works good, but I prefer bobby pins because ye kuch tightly secure karte hai. So for that reason I do this. It's up to you. And then yeah, once I'm done, I'll just secure it. Even after securing it, आप थोड़ा सा उधर इधर कर सकते हो, because हम लोग जब भी सिक्योर करते हैं पिंस के साथ, like using pins, क्या होता है वो एकदम मतलब अंदर अंदर हो जाता है, right? So for that reason, after securing, you can just set it off. मेरे बाल थोड़े से wavy है, it's not like सो सिल्की और समथिंग लाइक दैट, तो मुझे ज़्यादा पिंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है. बट अगर आपके बाल कुछ ज़्यादा ही सिल्की है एंड ऑल, सो यू नीड टू यूज हेयर स्प्रे एंड लॉट्स ऑफ यू पिंस और बॉबी पिंस, वॉट एवर. सो वंस यू आर डन सिक्योरिंग इट, यू जस्ट पुल इट व्हाट ऑल लाइक एरियाज यू वॉन्ट टू पुल. या यहाँ से लाइक या मैंने थोड़े से बाल निकाल लिए हैं एंड या इट्स नॉट मैंडेटरी, इट्स अप टू यू गाइस. थोड़े से फ्रिंजेस बाहर निकाल के रहने से थोड़ा सा अच्छा लगता है, राइट? सो फॉर दैट रीजन आई डू दैट, लाइक डू दिस. सो या आई एम डन विद द फर्स्ट हेयर स्टाइल. सी हाउ वॉल्यूमियस इट इज, इट एड्स वॉल्यूम, राइट? आपकी थोड़े से बाल हो तो तब भी जाकर मतलब किसी को पता नहीं चलेगा, लगेगा कि वाओ कितने सादे बाल हैं एंड ऑल, राइट? सो या आपको अगर किसी को मतलब बाल बहुत सादे पसंद है, वॉल्यूम ज़्यादा चाहिए, देन यू कैन डू दिस सो दैट आपको एक्सटेंशंस भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट? सो या आई होप यू लाइक दिस हेयर स्टाइल. या सो डन विद आवर फर्स्ट हेयर स्टाइल. Let's move to the second hairstyle. So for our second hairstyle, हम लोगों को
मतलब उसके लिए भी वी नीड अ पोनीटेल, लाइक अ हाई पोनीटेल, एंड उसके बाद वी नीड टू सेक्शंस सो दैट हम लोगों का लाइक ये बन भी कुछ ज़्यादा वॉल्यूमियस दिखे. सो फॉर दैट रीजन वी नीड टू सेक्शंस एंड आई एम गोना ट्विस्ट इट अराउंड. पहला वाला सेक्शन है उसको मैं ट्विस्ट कर रही हूँ एंड देन आई एम गोना पुल इट. I'm pulling it and then I'll just wrap it around the other section and then I'm gonna pin it. I'm using U-pin now, like instead of bobby pin, but yeah, you can definitely use bobby pin as well. Koi bhi chalta hai. And then ye is side maine like right side mein kiya hai. Now I'm going towards the opposite side. I'm gonna pull it as well. Yeah. इसको भी we need to twist it and then pull it and then ये भी ऐसे wrap around कर फिर I'm gonna secure it using U-pin. Not only two U-pins, आपको जितने चाहिए होंगे उतने आप U-pins यूज कर सकते हो. एंड देन आपको सेट करने के लिए कहीं पर चाहिए तो यू कैन पुल इट ऑफ और एल्स ऐसे ही रख सकते हो. एंड आपको जितने बॉबी पिन्स या जितने U-pins चाहिए आप उससे सिक्योर कर लो. एंड देन दैट्स इट, वी आर डन विद आवर सेकेंड हेयर स्टाइल एज वेल. या वी आर प्रीटी मच डन विद द सेकेंड हेयर स्टाइल एज वेल. पीछे से देखना है, इससे ज्यादा नहीं दिखा सकती हूँ फिलहाल. एंड वी आर डन विद आवर सेकेंड हेयर स्टाइल एज वेल. तो लेट्स मूव टू द थर्ड हेयर स्टाइल. सो फॉर आवर थर्ड हेयर स्टाइल हम लोगों को वही हाई पोनी चाहिए बट देन विल नॉट टाई इट फुल्ली. लाइक I don't know how to explain it in words, but see, abhi I'm starting it. You can just see ki kaisa hota hai and it's very easy and simple hairstyle, but yeah, it looks good actually. To wahi main aise karke high pony bana leti hu. सो या वाइल सिक्योरिंग इट, सी फर्स्ट हम ऐसे कर रहे हैं, फिर मतलब अगर आपका पोनी सॉरी इलास्टिक बैंड बहुत ही लूज हो तभी टू टू थ्री टाइम्स आप रैप करते हो, राइट, लाइक सिक्योर करते हो वट एवर. तो अभी हम लोग थर्ड टाइम, लाइक मेरा थोड़ा सा बड़ा था तो आई एम सिक्योरिंग इट फॉर थ्री टाइम्स. सो जब भी टू टाइम्स मैंने सिक्योर कर लिया एंड दिस इज़ द थर्ड वन, तो मैं क्या करूँगी पूरी तरह से, वेट अ मिनट लेट मी सेट इट ऑफ. या सो थर्ड टाइम जाकर आई एम जस्ट ग्रैबिंग माई हेयर इन टू दिस इलास्टिक बैंड एंड बस आधा, लाइक हाफ वे आई एम पुलिंग इट थोड़ा बहुत. एंड देन ये ऐसे रखकर जो एक्स्ट्रा हेयर है वो या तो आप ऐसे पूरा कर सकते हो और एल्स सी आधा आधा भी कर सकते हैं. लाइक द सेकेंड हेयर स्टाइल वी हैव ट्विस्टेड एंड डिड, राइट. सो या इसमें भी हम लोग वैसा ही कुछ करेंगे. एक साइड से थोड़ा सा मैंने लिया था, राइट. सो आई विल जस्ट सिक्योर इट यूजिंग दिस a bobby pin and then again the next half. Once I'm done securing it, I'll take this extra hair as well and then I'll just wrap it around. Yeah, and then जो ये जो two sides से है वो उसको भी हम लोग secure कर देंगे. सी from You just pull it from this side and just secure it using bobby pin or U-pin, whatever it is. अब
बिना सिक्योर किए भी रह सकते हो, बट या इट डिपेंड्स ऑन योर हेयर, लाइक वॉट टाइप ऑफ हेयर यू हैव, लाइक मे बी इट्स कर्ली वेवी और स्मूथ और लाइक सिल्की स्ट्रेट हेयर. सिल्की स्ट्रेट हेयर जिसके भी होते हैं दे नीड लाइक मैनी पिंस राइट तो सिक्योर, और बाकी ज़्यादा कुछ नहीं लगता है राइट. सी I'm done with the third hairstyle as well. So yeah, I'll just take some hair in the front, and then yeah, we are done. Ooh, I like this hairstyle. ये कुछ अलग texture देता है and all, like see, थोड़ा थोड़ा सा ये texture जो दे रहा है, yeah, I like this hairstyle. मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम्स मैं बंस ही बनाती हूँ. सो या वी आर डन विद द थर्ड हेयर स्टाइल एज वेल, एंड कैजुअल डेज के लिए भी अच्छा है, कॉलेज वेयर के लिए अच्छा है, समटाइम्स ऑफिस वेयर के लिए भी अच्छा है. सी दिस इज नॉट दैट मेसी राइट. अगर आपको मेसी बनाना है ये पूरा पुल डाउन करके वगैरह वगैरह करके यू कैन, बट उतना भी मेसी नहीं है. सो या यू कैन वेयर इट फॉर ऑफिस एज वेल, या कहीं बाहर पार्टीज एंड ऑल भी, लाइक कैजुअल मीट्स एंड ऑल उसके लिए भी यू कैन राइट. सो या इट्स लाइक वेरी बिगिनर फ्रेंडली एंड वेरी लाइक डेली वेयर काइंड ऑफ अ हेयर स्टाइल, लाइक ऑल दीज हेयर स्टाइल्स राइट. So yeah, we are done with three hairstyles and I hope you like this hairstyles. And अगर आपको ये like और कुछ देखना है, add-ons करवाने हैं या फिर कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, please do comment me in comment box. And अगर आपको मेरे videos अच्छे लग रहे हैं and आपको बहुत कुछ और कुछ देखना है करना है, so yeah, you can follow me on Instagram as well. And yeah, thank you so much. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में. बाय बाय, टेक केयर.